हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? सब बढ़िया हैं? आई होप बढ़िया ही होंगे। आज मैं फिर आपके सामने दोबारा से आया हूँ और एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट लेके दोबारा आया हूँ। प्रोडक्ट मतलब एक बहुत ही अच्छे प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू देने के लिए आया हूँ, और वो प्रोडक्ट पशु मालिक के लिए और पशुपालक भाई के लिए, और जो मेरे प्रैक्टिशनर भाई हैं जो प्रैक्टिस करते हैं उनके लिए, पशु चिकित्सा के लिए बहुत ही बेहतरीन कमाल का प्रोडक्ट है। आज आने वाले समय में है पशु के अंदर सबसे ज्यादा कम पाए जाने वाली क्षमता को बढ़ाने के लिए ये काम करेगा। इस प्रोडक्ट का मेन काम, इस प्रोडक्ट है हिमालय कंपनी का। ये प्रोडक्ट जो है वो हिमालय कंपनी का है। हिमालय कंपनी का है। हिमालय एक बहुत बेहतरीन कंपनी है। बहुत ही 1927 से चल रही है कंपनी ये, और बहुत ही समय से चल रही है, और टोटल एलोनिक कंपनी है, मतलब टोटल हर्बल है। इसके अंदर वैसी एलोपैथी या कोई वैसी चीज नहीं है। इसके अंदर टोटल ही इसके अंदर हर्बल चीज दी है, जो भी जड़ी बूटी वगैरह से ये अपना प्रोडक्ट बनाती है। तो मैं आज आपको देने जा रहा हूँ एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में। चलिए आइए वीडियो शुरू करते हैं। हिम चिलेटेड मिनरल मिक्सचर। मिनरल आज के ज़माने में इतनी बड़ी कमी हो चुकी है मिनरल डिफरेंसी की पशु के अंदर, कि हर चीज़ पशु जो होता है उसके अंदर मिनरल डिफरेंसी की होती है। मिनरल हर चीज़ में काम आता है। पशु के अंदर बीमारियों से लेके कोई भी चीज़ है, हर किसी से लड़ने की क्षमता को लेके, दूध लेके, रोकने से लेके, पशु को बदलने से लेके, क्रॉस होने से लेके, और बहुत सारी बीमारियों से लड़ने के लिए सबसे बड़ी जो आज के ज़माने में, आज के समय में कमी है पशु के अंदर, वो है मिनरल डिफरेंसी। तो मैं इस प्रोडक्ट के बारे में बताना चाह रहा हूँ। ये जो प्रोडक्ट है यह है हिम सिलेक्टेड एनिमल फीड सप्लीमेंट। 1900 हिमालय कंपनी है, 1930 में चालू हुई है। बहुत अच्छी कंपनी है। और इसका जो टोटल सिलेक्टेड मिनरल मिक्सचर है ये 40 या हर्बल एक्टिव से बना हुआ है। 1 किलो पैकिंग में आता है और आधा किलो में भी आता है, बड़ा पैकिंग भी आते हैं इसके। तो इसके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि मिनरल इसकी डोज क्या होगी, वो भी बताऊंगा आपको, किस तरह से देना है और किन के पशुओं में देना है। जो पशु कमजोर दिखाई देते हैं, जो पशु कमजोर हैं, बच्चे हैं, या फिर जो गाय भैंसे हैं जो प्रजनन के लिए तैयार नहीं हो पा रही हैं, छोटी हैं अभी, और उनके बच्चेदानी कमजोर है, उनके लिए दे सकते हैं। जो पशु हैं बार बार हीट पा रहे हैं, नहीं रुक पा रहे हैं, बार बार रिपीट हो रहे हैं, डॉक्टर आते हैं, क्रॉस करके चले जाते हैं, उसके बाद भी नहीं रुक पा रही, उनके लिए हम दे सकते हैं ये। और इसका बेहतरीन रिजल्ट हर चीजों में है। आपकी गाय या भैंस प्रेग्नेंट ज्ञापन है, और हम जो है उसे बच्चा उसका कमजोर आता है, या फिर पशु ज्ञापन होने के बाद कमजोर दिखाई देने शुरू हो जाता है, तब भी हम इसे दे सकते हैं। दूध बढ़ाने के लिए इसे हम दे सकते हैं, बच्चे को सही करने के लिए दे सकते हैं। पशु का रंग अगर खराब हो रहा है, पशु कमजोर हो रहा है, पैर कमजोर हो रहे हैं, तो उसमें हम दे सकते हैं। टोटल बीमारियों का जो है एक इलाजिक सोल्यूशन है कि पशु के लिए अगर प्रतिदिन 20 से 25 या 30 ग्राम अगर मिनरल मिक्सचर उसकी बॉडी में जाता रहेगा, तो आपका पशु स्वस्थ होगा, खुशहाल होगा, आप भी खुशहाल होंगे, पशु स्वस्थ होगा। तो हम लोग क्या करते हैं कि हम लोग बहुत सारी चीजें चला देते हैं पशु के लिए। कभी खल चला रहे हैं, कभी चोकर चला रहे हैं, कभी कुछ चला रहे हैं, कभी कुछ चला रहे हैं, लेकिन हमें उसे थोड़ा सा उसे कम करने के बाद इस चीज के लिए, प्रोडक्ट के लिए हमें ऐड करना है। हिम चिलेटेड पाउडर के लिए इसमें क्या, मिनरल पाउडर के लिए हमें उसमें डेली की खुराक में हमें पशु को ऐड करना है। और जब हम डेली की खुराक में पशु को ये ऐड कर देंगे, तो हमें कोई किसी तरह की कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। रुकने से लेके, बदलने से लेके, बीमारियों से लड़ने से लेके, दूध से लेके, बहुत सारी चीजों, पूरी ही पशु की बॉडी का जो इलाज है वो मिनरल मिक्सचर है। मिनरल डिफरेंसी एक ऐसी बीमारी होती है, एक ऐसी डिसीज होती है कि ये बहुत ही खतरनाक होती है। क्या होता है कि मिनरल डिफरेंसी की अगर कमी होती है पशु के अंदर या हमारी बॉडी के अंदर, तो सारा ही सिस्टम हमारा इनबैलेंस हो जाता है। ब्लड से लेके, और वैसे लीवर से लेके, ये लेके वो लेके, सारा ही टोटल जो है सिस्टम हमारा खराब हो जाता है। फिर नई नई बीमारी उत्पन्न हो जाती है उसमें। फिर हम क्या करते हैं कि दूध सूख गया पशु का, बीमार हो गया, लंगड़ा हो गया, ये हो गया, कमजोर हो गया, सारी बातें इससे आती हैं। तो हम अगर इससे हिम चिलेटेड पाउडर के लिए अगर उसे पशु के लिए कंटिन्यू अगर डेली देते हैं 20 से 30 या 30 से 50 ग्राम अगर पर डे उसकी खुराक में हम इसे ऐड करते हैं, तो इतना बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा आपके लिए कि आप मुझे खुद बताओगे कि हाँ कुछ बताया ऐसे प्रोडक्ट के बारे में। मिनरल मिक्सचर मार्केट में बहुत आते हैं, लेकिन अलग अलग तरीके आते हैं, अलग अलग चीजों के आते हैं। इसमें कुछ चीजें हिमालय कंपनी ने एक्स्ट्रा डाली हुई हैं, और इसलिए ये बहुत बेहतरीन प्रोडक्ट है। तो इसे जरूर दें, अपने पशु के लिए खिलाएं। और आप, सबसे बड़ी बात है कि हिमालय कंपनी का है, तो आप इसमें नो डाउट प्रोडक्ट है।